क्या हुआ जब मिस्टर बिस्ट ने $1 की याच वर्सेस $5 लाख की याच का चैलेंज किया। देखने के लिए बने रहे लास्ट तक और वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। ये लीजिए, थैंक यू। और इसके अंदर जाने के बाद मुझे समझ में आया कि ये सिर्फ $1 की क्यों है। अंदर क्या हाल है? मुझे नहीं लगता यहाँ पानी होना चाहिए। शायद ये $1 के भी लायक नहीं है। ये है $1 मिलियन वाली, और यहाँ कुछ डबल बेड्स हैं बच्चों के लिए। रुको, तुम्हारे बच्चे भी हैं? क्रिस, चैंडलर, कार्ल। ओह, चॉकलेट। ये फीस्टेबल्स नहीं है। ये फेस्टिवल नहीं है। मेरी जान बचाने के लिए शुक्रिया। कोई बात नहीं। ये शिप 3 स्टैच्यूज ऑफ लिबर्टी से बड़ी है। इस बोट में है वाटर स्लाइड्स, एक इंडोर मॉल, एक बास्केटबॉल कोर्ट। यहाँ आप मिनी गोल्फ खेल रहे हैं। ऐसा क्यों किया?